Hello everyone, we are learning chapter number 6, that is substances and daily use. Okay, so in this lecture we are going to see what is natural substance and what is a man-made substance. Okay, so in the previous lecture we have seen that any substance is definitely made up of matter, and we can make n number of substance using a single substance, or sorry, we can make n number of objects using a single substance. Okay, now in this lecture we are going to see these two types of substances. So let us try to understand what is a natural substance. Substances available in nature are called natural substances. So the substances which we get directly from the nature, which we do not process, okay, or synthesize in a factory. Okay, so in that case those substances are called as natural substances. ऐसे substance जो हमें directly nature से मिलते हैं उन्हें हम क्या कहेंगे? Natural substances कहेंगे. Of these, the substances of the first group are obtained from living things. कुछ substance ऐसे होते हैं जो हम living things से extract करते हैं, जो हमें living things से मिलता है. Okay, उन substance को हम क्या बोलेंगे? Biotic substance कहेंगे. So biotic substance का definition क्या है? देखो, substances obtained from living things are called biotic substances. ऐसे substance जो हमें living things से मिलते हैं उन्हें हम क्या कहेंगे? Biotic substance कहेंगे. Okay, so biotic substance क्या है? Natural substance ही है. लेकिन natural substance को हम लोग further divide करते हैं biotic substance में और abiotic substance में. So biotic substance क्या होते हैं? जो हम animal से हमें मिलता है. Okay, इसका example क्या है? देखो, wool. वूल हमें एनिमल से मिलता है. ओके, जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं. उसके बाद कॉटन आ गया. कॉटन हमें प्लांट से मिलता है, तो वो भी क्या हमारे लिए हो गया? बायोटिक सब्सटेंस हो गया. वुड हो गया, ये भी क्या है हमारे लिए? बायोटिक सब्सटेंस है. ओके, अब अबायोटिक सब्सटेंस क्या है? देखो, एयर, सॉइल, वाटर आर सब्सटेंसेस दैट आर नॉट ऑब्टेन फ्रॉम लिविंग थिंग्स एंड दे आर कॉल्ड एज अबायोटिक सब्सटेंस. ओके, वी हैव स्टडीड अबाउट एयर, सॉइल एंड वाटर इन आवर चैप्टर नंबर 1, दैट इज natural resources, air, water and land. Okay, so there we have seen that air, soil and water are also a substance. Okay, and they are not a living thing. Okay, air, soil and water are not a living thing, but they are a very useful resource for us. So in that case we can say them abiotic substance. Okay, they are called as abiotic substance. Okay. Now, we know that leather and wool are obtained from animals. Okay, we get leather from animal and also we obtain wool from animals. Now, they are of animal origin. So, this type of substance, leather and wool, they are from animal. We have extracted them from the animal. So, we can say that these objects or these substances are originated from animal. Whereas, jute and cotton are substances of plant origin. Okay. सो लेदर और वुल जो है वो हमें एनिमल से मिलता है, और जूट और कॉटन जो है वो हमें प्लांट से मिलता है. ओके, नाउ द क्वेश्चन इज, डू वी फाइंड प्लास्टिक, नायलॉन, ब्रास और सीमेंट इन नेचर? क्या हमें सीमेंट नेचर से मिलता है? क्या प्लास्टिक हमें नेचर से मिलता है? नायलॉन हमें नेचर से मिलता है क्या? नहीं. ओके, ये सब क्या है? हमने खुद प्रिपेयर किया है फैक्ट्री में, इंडस्ट्री में, लैब में प्रिपेयर किया हमने इन सभी सब्सटेंसेस को. ओके, सो ये सब्सटेंस क्या हो जाएंगे? मैन मेड सब्सटेंस हो जाएंगे. नाउ इट इज ह्यूमन नेचर टू स्ट्राइव फॉर न्यूअर थिंग्स एंड टू ट्राई टू मेक लाइफ मोर कंफर्टेबल. ओके, ये देखो, हम इंसानों के अंदर आपको ये एक चीज देखने मिलेगी कि हम अपने लाइफ को कंफर्टेबल करना चाहते हैं, और इसलिए हम लोग नए नए चीजों का डिस्कवरी करते हैं, हम नए नए मटेरियल्स का इनोवेट करते हैं. ओके, इनोवेशन करते हैं. सो इस वजह से खुद के लाइफ को कंफर्टेबल बनाने के लिए हम लोग बहुत एफर्ट देते हैं, और वो एफर्ट में हम लोग क्या कर रहे हैं? देखो, जो नेचुरल सब्सटेंस है वो ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होते, वो ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होते बहुत सारे केसेस में. तो उनको स्ट्रांग बनाने के लिए, ज़्यादा ड्यूरेबल बनाने के लिए और ज़्यादा यूजफुल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं? उसको प्रोसेस करते हैं, उसके ऊपर हम लोग कुछ रिएक्शंस परफॉर्म करते हैं, उसके ऊपर हम लोग कुछ काम करते हैं, मेहनत करते हैं, और फिर उस सब्सटेंस को हम लोग, उस नेचुरल सब्सटेंस को हम लोग चेंज करते हैं और उसे कम्प्लीटली नया बना देते हैं.
जो नेचुरल सब्सटेंस को प्रोसेस करने के बाद जो अलग नया सब्सटेंस तैयार होता है उसे हम लोग क्या बोलेंगे, मैन मेड सब्सटेंस बोलेंगे। और ये सब्सटेंस क्या होते हैं, बहुत ही आसान होते हैं इस्तेमाल के लिए, बहुत ही कम दाम में हमें मिल जाता है ये सब्सटेंस। और बहुत ही लार्ज स्केल में हम लोग ये सब्सटेंस को क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, बनाते हैं। और इन सब्सटेंस को हम लोग क्या बोलेंगे, मैन मेड सब्सटेंस बोलेंगे। और आज आप लोग देखोगे तो आपके घर में जितने भी सब्सटेंस हैं, ऑलमोस्ट 95-96% सब्सटेंस क्या होते हैं, मैन मेड सब्सटेंस होते हैं। जो फैक्ट्रीज में इंडस्ट्रीज में तैयार किया गया है, जिसे हमने तैयार किया है नेचुरल सब्सटेंस के ऊपर थोड़ा सा चेंज करके, थोड़ा सा प्रोसेस परफॉर्म करके। नाउ न्यू सब्सटेंसेस प्रोड्यूस्ड बाय प्रोसेसिंग नेचुरली अवेलेबल सब्सटेंसेस आर कॉल्ड मैन मेड सब्सटेंस। सो द डेफिनेशन इज गिवन हियर। सो व्हेन वी मेक न्यू सब्सटेंसेस आफ्टर प्रोसेसिंग द नेचुरली अवेलेबल सब्सटेंसेस, देन दोज सब्सटेंसेस आर कॉल्ड एज मैन मेड सब्सटेंस। फॉर एग्जाम्पल देखो, नोटबुक, नोटबुक किससे बना है, प्लांट से हम लोग बनाते हैं, पेपर्स वगैरह जो भी है वो। तो हम लोगों ने क्या किया है, जो प्लांट है, जो नेचुरल सब्सटेंस है, उसको हम लोगों ने चेंज किया है मैन मेड सब्सटेंस में, दैट इज इनटू अ बुक। सिमिलरली पेंसिल ले लो आप, तो पेंसिल का जो केसिंग होता है, जो आउटर कवर होता है, वो क्या होता है, वुड का बना हुआ होता है, और बीच में आपको लीड देखने मिलती है जो ग्रेफाइट की होती है। सो डिफरेंट डिफरेंट नेचुरल सब्सटेंस को हम लोग प्रोसेस करते हैं और फिर हम लोग क्या बनाते हैं, मैन मेड सब्सटेंस बनाते हैं। तो यहाँ पर ये जो भी आप सब्सटेंसेस देख रहे हैं, चेयर हो गया, वास हो गया, पॉट पकड़ लो, शूज पकड़ लो आप, पेन पकड़ लो, वायर्स है, बुक है, पेंसिल है, कप है, ये सब के सब क्या है, मैन मेड सब्सटेंस है, जिन्हें हमने नेचुरल सब्सटेंस से बनाया है। नाउ अर्लियर इरलिस और केप्स मेड ऑफ ग्रास और सैक क्लोथ वर यूज फॉर प्रोटेक्शन फ्रॉम रेन, देन क्लोथ अम्ब्रेलास केम इन टू यूज। नाउ डेज द रेन कोट, स्कूल बैग्स एंड द बुक कवर्स यू यूज कैन ऑल बी मेड फ्रॉम प्लास्टिक। देखो, बहुत सारे सब्सटेंस ऐसे हैं जो हम लोगों ने, जिनमें हमें इवोल्यूशन देखने मिलता है। फॉर एग्जाम्पल आप ले लो अम्ब्रेलास। तो पहले के ज़माने में सैक का क्लोथ इस्तेमाल किया जाता था पानी से बचने के लिए, लेकिन आज हमारे पास अम्ब्रेलाज हैं। फिर रेन कोट है हमारे पास, फिर हमारे जो स्कूल बैग्स है वो देखो किस तरीके से इवॉल्व हुए हैं। पहले के स्कूल बैग कैसे होते थे, रेक्टेंगुलर शेप में होते थे, क्लोथ के बने हुए होते थे, लेकिन आज के स्कूल बैग्स प्लास्टिक के हैं, नायलॉन के हैं, और ज़्यादा ड्यूरेबल और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी है। सो इवोल्यूशन हमें देखने मिलता है मैन मेड सब्सटेंस में। नाउ डेलिकेट आर्टिकल्स, पेरिशेबल फ्रूट्स एक्सेट्रा रिक्वायर पैकेजिंग। देखो, बहुत सारे ऐसे हमारे प्रोडक्ट्स हैं जिन्हें हम पैक करते हैं, उसको पैकेजिंग की जरूरत होती है। फिर जो फ्रूट्स होते हैं उन्हें भी हम लोग पैक करते हैं, स्टोर करते हैं ठीक से कंटेनर में। टू पैक टीवी सेट्स, रेफ्रिजरेटर एक्सेट्रा, बिग कार्टून्स एंड थर्मोकोल आर बीइंग यूज्ड। देखो, टीवी का सेट जो होता है, रेफ्रिजरेटर आप जब नया लाते हैं मार्केट से, तो वो भी पैक्ड होता है बॉक्सेस में, कार्टून्स में। और थर्मोकोल का इस्तेमाल किया जाता है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए, सेफ रखने के लिए। ऑल दीज आर मैन मेड सब्सटेंस। ये सब क्या है, मैन मेड सब्सटेंस है। एंड दिस सब्सटेंसेज आर वाटर प्रूफ और वाटर रेजिस्टेंट, दे आर लाइट वेट एंड ईजी टू ट्रांसपोर्ट, एंड दैट इज वाई दे आर बींग यूज इंक्रीजिंगली। देखो, आप लोग थर्मोकोल को लो, थर्मोकोल क्या होता है, बहुत ही हल्का होता है और इजिली हम ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं थर्मोकोल को। और भी ऐसे बहुत सारे सब्सटेंस हैं जो वाटर प्रूफ होते हैं। प्लास्टिक को आप ले लो, वाटर प्रूफ प्लास्टिक आपको देखने मिलेंगे, वाटर प्रूफ कोटिंग्स आपको देखने मिलेंगी। तो ये सब क्या है, इस वजह से जो प्रॉपर्टीज है इन सब्सटेंस की, इन प्रॉपर्टीज की वजह से हम इन सब्सटेंस का बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। हालांकि थर्मोकोल के ऊपर अभी बैन लगा हुआ है। सो यहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल्स दिखने मिल सकता है मैन मेड सब्सटेंस का और कहाँ पे वो यूज होते हैं। सो एरिया ऑफ यूज, कंस्ट्रक्शन में देखो आप लोग मैन मेड सब्सटेंस कैसे यूज होते हैं और नेचुरल सब्सटेंस कहाँ पे यूज होते हैं। देखो, नेचुरल सब्सटेंसेस लाइक बाम्बू, स्टोन, सॉइल, वुड, कोकोनट फ्रॉन्ड्स, लाइम, दिज आर ऑल नेचुरल सब्सटेंसेस विच आर यूज इन कंस्ट्रक्शन। वेर इज मैन मेड सब्सटेंसेज यूज इन कंस्ट्रक्शन आर ब्रिक, सीमेंट, कॉन्क्रीट, गल्वनाइज शीट्स, क्ले टाइल्स, प्लास्टिक
asbestos sheets. Okay, these are man-made substances which are used in construction. Then for writing material, okay, we can use tree bark, leaves, bhurja patre, okay. Then pens made from weeds, dhulpatia, stone slates, stone walls in caves, soil and colors made from plants, okay. All these natural substances were used traditionally in the ancient period, okay. But we use pens, pencils, okay, which are made from plastic and metal, okay. And we use paper and notebook, and all these are man-made substances. Then we use cotton, silk and wool as a thread or fiber or yarn, okay. To make clothes, we use cotton, silk and wool, okay. And they are still in use. And also we can use nylon and rayon, okay. So these are man-made substance, okay, used for fabrication, and whereas these are natural substances used for fabrication, okay. Now in the next lecture we are going to study about the production of substances. So we have the general idea of natural substance and man-made substance. In the next lecture we will see how all these man-made substances are produced, okay, in a lab or a factory. So for this lecture your homework will be, you have to write down or draw this table in your notebook, okay. So we will meet in the next lecture. Until then, goodbye.